अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। आज कार शो है और हम जा रहे DHA और बहुत ज़्यादा रश भी है और हम आपको अभी दिखाएंगे कि खूबसूरत खूबसूरत कार।
मैं एंडिंग भूल गया था और आज मैं गया था कार शो के लिए DHA में, और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि बहुत जल्दी व्लॉग बना के और आप तक पहुँचाऊँ। खुदा हाफिज़।